रहीम शुरू अल्लाह के नाम से जी। चलें, ये टेक्सला चौक का इलाका है। बारिश गुज़िश्ता 8 घंटों से मुसलसल लगातार लगी हुई है और अभी बारिश जारी है। खैर तो अभी बारिश जारी है तो देखें ये कैसी कंडीशन है यहाँ पर। ये देखिए जी, बच्चे स्कूल से वापस आ रहे हैं माशाल्लाह से। ओए और ये पेशन गोई की जा रही है कि ओह अल्लाहु अकबर। ओए बच्चों तो होगी है, साइड से हो गए आए। ओहो थोड़ा सा मैं आगे से जाके क्या हूँ जी, ठीक भी है नहीं बारिश हो, वो बारिश है ना। ओए है मेहरबानी है ना, दूर से दिखाएंगे ज़रा। ओए अल्लाहु अकबर, ये हालत है जी हमारी इस इलाके की। ये टेक्सला की है जी। ओए हमारी गलत पे जा रहे हैं। चलें अल्लाह अकबर। चले शुक्र है कि बचत होगी उनकी। चले जी, शुक्र है कि वहाँ से निकल रहे हैं। पैदल यहाँ पे आना बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है। इस एरिए से पैदल नहीं आना चाहिए। ये चूँकि बारिश के मामलात हैं तो मैंने कहा चले आपको भी थोड़ा सा ये सिचुएशन दिखा दूँ कि मुकम्मल ये पानी में डूब चुका है जी। ये टेक्सला आज है 7 अप्रैल 2026 और ये देखें, मैंने कहा कि तमाम तर सूरत हाल से अपने जो नाजरीन हैं, व्यूअर हैं, उनको भी ये मैं दिखाता चाहूँ कि क्या सूरत हाल। वो गल सुनो किधरों पिवाने हो, गलो तो काम नहीं था, गलो तो उधरों चलो। ये देखिए जी, ये सूरत हाल है जी। बच्चों को उठाया हुआ है, गल सुनो उस पासों चलो, इधरों तो बहुत गलत है काम, उधरों चलो इधर नहीं। ये आगे भी रक्षा ये देखिए जी, पानी की सिचुएशन आपको दिखाता हूँ कि इसकी कितना तेज़ है बारिश का ये पानी। इस वक्त तो यहाँ पे निकलना ही बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है जी। ये बस पता नहीं क्या कंडीशन है। बाकी शहरों में भी इसी तरह का एक्सपेक्टेड है कि इसी तरह की बारिश होनी करनी है। ये जी चूँकि टेक्सला भी हज़ारों साल की तारीख रखता है और बड़ा कदीम। ओ हो आगे देखो ना यार, के टकरा के ताकना। वाह वाह, आगे देखो जी, आगे देखो, टकरे मार रहे हो। वाह वाह हाँ, आगे देखो यार। असल में इसने टक्कर मार दिया, मोटरसाइकिल वाले को देख उधर रहा था और चला उधर एक और तरफ रहा था। हाँ, ये देखें जी, ये भी एक तारीख़ी दिन है कि जब आप याद करेंगे इस पानी को भी, बारिश को, जो मुसलसल गुज़िश्ता 8 घंटों से जारी है और मज़ीद 8 से 10 घंटे एक्सपेक्टेड। ओ हो ये देखें जी। बारिश ने तुसा नज़ारे पे दसने आ। अच्छा, लोग कैमरे को देख के हेलो हाय भी कर रहे हैं जी, खुशी का इजहार भी कर रहे हैं। ये बच्चे आ गए हैं जी। हाँ जी, वापसी होगी है, आराम से यहाँ पे मोटरसाइकिल बंद भी हो रहे हैं। ये देखें जी, पानी इंजन में चला गया, कार्बोरेटर में चला गया है, लेकिन मोटरसाइकिल मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पे काफ़ी मोटरसाइकिल ख़राब भी खड़े हुए हैं। ओए क्या हो जी, ठीक है।
सब अच्छा है, चलो गुड गुड गुड। ये देखिए एक और मोटरसाइकिल मुझे नज़र आया है जी, ये तो ओ चलिए आज बिल्कुल भी लोग नज़र नहीं आ रहे क्योंकि बारिश इतनी ज़्यादा हुई है और इतनी तेज़ी से अभी भी जारी है कि लोगों का घरों से निकलना मुहाल हो चुका है जी। और बारिश के इस मौसम में तो बिल्कुल कहीं आप आ जा नहीं सकते, ना ही कुछ कोई रोज़मर्रा ज़िंदगी के काम सर अंजाम दे सकते हैं। चलें ये अभी तक थोड़ी सी देर और हम आपको दिखाते हैं, फिर उसके बाद हम आपसे इजाज़त भी चाहेंगे। ये आ गए जी, दूध वाले भी आ गए हैं, तो वाले हजरात जिनको कहते हैं। ये ले जी पैदल ही जा रहे हैं, वो है तो उनके पास मोटरसाइकिल लेकिन धक्के लगा के जा रहे हैं। ये क्या हालत बन गई है। अच्छा ये देखिए जी, वो ये मोटरसाइकिल से राजा साहब जनाब ठीक हो? कैसी बात, आज दुकान बंद है खुली है? दुकान खुलती है, कस्टमर कोई नहीं, बंदा ना बंदे ना जात है जी। अच्छा ठीक हो गया जी, ठीक हो गया, खोली हो सी मास्टर ना भी। चलो देख के हाँ खोल के बह भी तो सही ना, को कुछ होना है नहीं होना, कोई मामलात जड़े भी होने ना। तो सुनो दोस्ता नहीं सुनाओ, इधर रोक लो, इधर करो इधर हूँ मैं दसो, हूँ दोस्ता नहीं दसो सारे ठीक हो? तो जिन्होंने रोटियां खाने मैंने वो भी ठीक हो? अच्छा कितने गए हो? जी जी मैं अधी बार भी ना गया आने वाला उसे मजे नहीं गल तो साथ दसा, लेकिन ये कि कल तो भागना करते मिर्जा जी तक ना अल्लाह की तरफों आ गया ना जी मामला, तो क्योंकि वो हकीके ना या इसना हल कुछ भी नहीं होना ने। तुसी ये राती आज सारी बारिश ने ते बिल्कुल दुकान पास में जो हाँ टोटल बारिश ने आज टोटल बारिश ने ते हालात वाकयात जेडे मैं तुसां दसने है ये मैं तुसां हैं जी अल्लाह ते बाकी पानी फिर भी इतने जी है। गाड़ी भी ख़राब हो गई है जी, ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, स्टार्ट होती है तो फिर रुक जाती है। चलें ठीक है, सोनी भी होनी बारिश, लेकिन कणका से आने गंदम के लिए नहीं ठीक है जी। हाँ सोनी होगी बारिश, ठीक है जी। राज साहब फिर आज छुट्टी मारो जी, तुसी भी अल्लाह ने ना के बंद करो घर चलो, तो चाह पकौड़े समोसे तो ये वो खाना पीना ही मामलात, सलाद रायता बढ़ाओगा तो अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। हाँ हाँ ठीक है ना, हम असी भी जुले पे ने तो अल्लाह वाले अल्लाह ने 100 फरिश्तियाँ ने। वाह जी वाह, खुदा की कसम क्या मज़े किया है जी बारिश, क्या मज़े किए। जिंदाबाद जिंदाबाद।